हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं सुनील और स्वागत है आप लोगों का हमारे इस छोटे से ब्लॉग में। दोस्तों, आज हम रेलवे के इंजन में बैठे हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे। और ये इंजन है, ये पूरी तरह से चलता है और ये हमारे गाड़ी में है, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा पा रहा हूं। और ये पूरा इसका सिस्टम है, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। आज हम पहली बार इंजन में बैठे हैं और बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये आप सब देख पा रहे होंगे। ये देखिए,